हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आनंद ऑफिशियल। तो झारखंड हाई कोर्ट रिक्रूटमेंट की तरफ से जो वैकेंसीज आप लोगों की आई थी टाइपिस्ट, कॉपिस्ट, इन सब पोस्ट के लिए सिविल कोर्ट में, उसका टाइपिंग डेट जो आउट हो गया है, ऑफिशियल डेट झारखंड हाई कोर्ट की तरफ से जारी कर दिया है। चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, हाई कोर्ट ऑफ झारखंड जो है वो टाइपिंग टेस्ट जो है आप लोगों का डिपोजिशन टाइपिस्ट, कोर्ट रीडर, टाइपिस्ट, इन सभी पोस्ट के लिए आप लोगों का जो डेट है आप लोगों का 22 अगस्त, ठीक है। तो 22 अगस्त से 3 सितंबर तक में आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा। कहाँ पर होगा देख लीजिए आप लोग का। एडमिट कार्ड जो है 12 अगस्त से आप लोग इसके लिए डाउनलोड कर सकेंगे टाइपिंग टेस्ट के लिए। और जो आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है कि 20 अगस्त को आप लोगों को विजिट करने के लिए बोला गया है, सुबह 10 बजे से 5 बजे तक, ठीक है। अगर किसी को एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में दिक्कत होता है तो बाकी आपका टाइपिंग टेस्ट जो है वो 22 अगस्त से 3 सितंबर तक होगा। जैसे ही कोई और अपडेट आएगा आप लोगों के साथ आप लोग जुड़े रहें चैनल के साथ, तुरंत आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। जो भी नए जुड़े हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।